Good morning, children. Open your book, page number 19. Put the finger on your book. Today we will know about sounds of ak and ang. Children, यहाँ जो ak साउंड दिए हैं, इस साउंड से 4 तरह के डिफरेंट साउंड्स और निकलेंगे, जैसे इक, ओ, एक, अक, औक। एंड अंग साउंड से 3 साउंड और निकलेंगे, जैसे अंग, एंग, इंग। Look at the here. Get familiar with the sounds of ak. Children, ak साउंड से हम लोग परिचित होते हैं। चिल्ड्रन फोनिक ड्रिल, इसमें हम लोग रीडिंग करेंगे। लिसन केयरफुली, साउंड्स चेंज होंगे, ध्यान से सुनिएगा। ब्रिक, BRICK, ICK, इक, ब्रिक। स्टिक, STICK, स्टिक। अभी हमने ऊपर बताया है इक साउंड निकलेंगे। ये कौन सा साउंड निकल रहा है? इक। ट्रिक, इक साउंड आप समझ गए। अब ऑक साउंड आपको बताते हैं। FROCK, फ्रॉग, ऑक, OCK, ऑक, फ्रॉग। ROCK, रॉक। SOCK, सॉक, ऑक, ऑक साउंड आ रहा है, सॉक। नेक्स्ट LOCK, लॉक, ऑक साउंड निकल रहा है चिल्ड्रन, लॉक। मॉक, कॉक। नेक्स्ट CHECK, ए साउंड निकलेगा, चेक, CHECK, चेक। SUCK, शक, शक, अक साउंड निकलेगा चिल्ड्रन, शक। BLOCK, ऑक साउंड निकलेगा, ब्लॉक। LACK, लैक, एग साउंड निकल रहा है चिल्ड्रन, LACK, लैक। PACK, पैक, सैक। DUCK, डक, अक साउंड निकल रहा है, DUCK, डक। अब इक साउंड पे देखिए, PICK, पिक। TRUCK, ट्रक, TRUCK, ट्रक, अक साउंड निकल रहा है चिल्ड्रन। किक, सिक, टिक, इक साउंड हुआ, KICK, किक, सिक, टिक। वंस अगेन, ब्रिक, स्टिक, ट्रिक, फ्रॉग। चिल्ड्रन, लिसन केयरफुली, साउंड्स चेंज हो रहे हैं। फ्रॉग, रॉक, सॉक, लॉक। मॉक, कॉक, चेक, सक, ब्लॉक। एक, लैक, पैक, सैक, डक, पिक, ट्रक, किक, सिक, टिक। चिल्ड्रन, लुक एट द हियर। ऑक, ऑक साउंड निकल रहा है, कॉक, क्लॉक, लॉक। नेक्स्ट, गेट फेमिलियर विद द साउंड्स ऑफ अंग। अंग से भी हमने बताया था आपको कि 3 साउंड्स और निकलेंगे। आइए फोनिक ड्रिल से हम लोग समझते हैं। डंग, अंग, डंग, हंग, लंग। DUNG, डंग, हंग, लंग। एंग साउंड निकलेगा चिल्ड्रन।
BANG, bang, gang, hang. Bang, gang, hang. Listen carefully, children. Sounds change हो रहे हैं. Ring, sing, wing, bring, string, thing. Once again read. Bang, ring, bring. Sounds change हो रहे हैं children. Dung, hung, lung. Bang, gang, hang. Ring, sing, wing. Bring, string, thing. Ing sound निकला है children. Look at the here. Which sound? Ing. K-I-N-G, king. Sing, ring. Children, इसी तरह से आप साउंड को मिलाते हुए रीडिंग करेंगे एंड राइट भी करेंगे. ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स.